हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल देसी फार्मर के अंदर। दोस्तों, जैसा कि पता है आपको, इस चैनल के माध्यम से मेरी तरफ से आपको समय समय पे देसी एनिमल्स फार्मिंग और डेयरी के रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दी जाती है। दोस्तों, उसी सिलसिले को आज आगे बढ़ाते हुए हम आज पहुंच चुके हैं वडोदरा के अंदर एक डेयरी फार्म के हाउस के अंदर। तो चलिए दोस्तों, आपको मैं मिलवाता हूँ इस डेयरी फार्म हाउस के ओनर से। सर, आपका स्वागत है हमारे चैनल के अंदर। हेलो। तो सर, सबसे पहले जो व्यूअर्स देख रहे हैं, किशन भाई जो लोग देख रहे हैं, उनको अपने बारे में थोड़ा बहुत परिचय दीजिए। डेयरी का नाम क्या है, आपने कब शुरुआत की, कौन कौन सी ब्रीड्स आपके पास, कितना लीटर दूध यहाँ उत्पन्न होता है। जी, मेरा नाम नीरज पटेल है। मेरा गांव है हरिदम सोखड़ा, डिस्ट्रिक्ट वडोदरा, तालुका डिस्ट्रिक्ट वडोदरा पड़ता है। और ये मैंने शुरुआत की थी 2019 को, स्टार्टिंग में जनवरी से। अभी मेरे पास जाफराबादी भैंस है, अपना बनी भैंस है, और एचएफ गाय है, और गिर गाय है, और एक जर्सी गाय भी है साथ में हमारे पास। और हमारा दूध बड़ोड़ा सिटी में जाता है ज़्यादा। हमारा भैंस का दूध बड़ोड़ा सिटी में पूरा जाता है हमारा। और समासावली रोड और उसी तरह पूरा हमारा दूध बड़ा सिटी में जाता है दोनों टाइम। तो सर, आपने जैसा कि मैं देख रहा हूँ ये डेयरी फार्म अभी आपने इस्टेब्लिश किया, तो इसके पीछे इस्टेब्लिश करने का कारण क्या था आपका, मतलब गायों के प्रति रुचि थी, आप इससे पहले क्या करते थे सर। तो मेरे इससे पहले मैं सूरत में मैं नौकरी करता था, लेकिन मेरे पापा इधर आके बसे थे, तो हमने सोचा कि हम थोड़ा स्टार्ट करें इधर हम। तो मेरे को समझ लो कि 5 साल पहले से मेरी इच्छा थी, लेकिन कुछ कारण सर हमारी नहीं पूरी हुई थी। तब हमने सोचा कि चलो अभी यहाँ पे शुरू करते हैं, तो हमने तब से शुरू किया है अभी, और हमारा काफ़ी अच्छा हो रहा है अभी। तो सर, जैसे मैं देख पा रहा हूँ आपके यहाँ काफ़ी गायें हैं, ये आपने ये ब्रीड्स के लिए कहाँ से सिलेक्शन किया, आपको किसी ने आपको इसके बारे में, किसी ने आपके बारे में बताया, या आपने आपने इसको आपने अपने आप इसका चूज़ किया, आपने कहाँ से ये ब्रीड्स खरीदी, क्या क्या सीमेंस के ऊपर आप काम कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसके बारे में थोड़ा बताइए सर। ताकि कहाँ से ली तो हमारे बगल में गांव है मिनेश पटेल के बंदे हमारे, तो हमारे काफ़ी अच्छे फ्रेंड है। तो हम उनके पास गए थे, उन्होंने हमको सजेस्ट किया कि भाई तू ब्रीड पे ही काम कर पूरा, तभी तेरे को अच्छा रहेगा। तब हमारे उन्होंने साथ में खरीदे, ये जगह पंजाब से खरीदी हमने सब गाय। जी जी। ये पूरी पंजाब से हमने खरीदी अभी। और उसमें सब में डेलमार्क का ही सीमेंस लगा हुआ है। और अभी हमने ये पिछले महीने ही खरीदी है, 7 गाय अभी पिछले महीने में हमने खरीदी है। तो सर, जैसा कि आप बता रहे हैं कि आपने डेनमार्क का सीमेंस यूज़ किया है, तो उसके पीछे कुछ स्पेसिफिक रीज़न है, कारण है, आपने वो ही क्यों चूज़ किया और सीमेंस क्यों यूज़ नहीं किया, उसमें क्या ऐसा लाभ है कि जो आपको आपको लगा कि वो आपके लिए ज़्यादा सुटेबल रहेगा या आपको मुनाफा करेगा। देखो, जैसे डेलमार्क में आपने बताया कि डेलमार्क में क्या होता है कि उसकी जो बछड़ी आती है वो अच्छी आती है, अच्छी ब्रीड की आती है। जैसे उसका दूध भी है, अगर कोई फार्मर को करना चाहता है तो डेनमार्क का करेगा तो उसको अच्छा है। डेनमार्क है, एबीएस है, तो उससे क्या है, उसमें दूध भी अच्छे मिलता है और उसकी बछड़ियाँ भी अच्छी आती है। तो सर, जैसा कि आप बता रहे हैं कि आपके पास अच्छी खासी गायें हैं, तो आप दिन में आपके पास कितना लीटर दूध हो सकता है, यहाँ कितना उत्पन्न करते हैं आप। तो मेरा गाय का मेरा 80 से 90 लीटर के दूध के बीच के दूध आता है मेरा। और एक टाइम का मतलब हो गया, 2 टाइम का मेरा 160 लीटर के आसपास है मेरा। और उसमें उसमें सर आपका फेट का रेशियो क्या रहता है, 1 लीटर में कितना फेट देती है। 4 फीट के आसपास हमारा आता है सब। तो एस्टिमेट आप कहाँ, या उसको वडोदरा सिटी के अंदर सप्लाई करते हैं, क्या स्पेसिफिक आपके कस्टमर्स है, कैसे आप मार्केटिंग करते हैं दूध को सेल करने के लिए, क्या उपाय करते हैं या क्या आप इम्प्लीमेंटेशन करते हैं जिससे आपका ना आपके कस्टमर रेशियो आपका बढ़ सके सर। देखो, मेरा जाता है बड़ोड़ा में दूध जाता है, मैंने आपको बताया वो कि बड़ोड़ा समासावली एरिया है, उसमें हमारा पहला सारा 80% हमारा दूध वही जाता है हमारा। कि हमारा पूरा कस्टमर हमारे बांधे हुए हैं, तो वहीं पे सुबह हम लेके निकल जाता हूँ मैं। तो सर, जैसा कि आपने ये इम्प्लीमेंट किया, पूरा प्रोसेस इम्प्लीमेंट करने में, इसमें आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ा, क्या क्या परेशानियों का सामना करना पड़ा, अगर कोई भाई लोग कोई डेयरी फार्म खोलना चाह रहा है तो उसको सबसे पहले किस बात पे, मेन मुद्दे पे आपको ध्यान देना चाहिए जिससे कि आपको आपको अपना जो सक्सेस रेशियो है वो आपको ज़्यादा मिल सके। कुछ जैसे कि मैं बता सकता हूँ आपको कि मेरा एक्सपीरियंस के हिसाब से कि अगर कोई भी डेयरी फार्म करना चाहता है तो उससे पहले तो उसका चारा के सगवड़ करनी पड़ेगी। जैसे चारा है तो चारा का ही सगवड़ अच्छी होगी, तभी आप अपना डेयरी फार्म कुछ कर सकते हो। जी जी। और दूसरा दूसरा अपना ब्रीड पे काम करो, तभी आपको मुनाफा भी मिलेगा, अच्छा खासा मुनाफा भी आप कमा सकते हो उसमें। जी जी। तो सर, आप चारे के लिए या इन गायों के लिए क्या क्या व्यवस्था कर रखी है, कहाँ से लाते हो चारा वारा के लिए सिस्टम, आप जैसे बता रहे हो कि चारा सबसे मेन मुद्दा होता है इनको दूध उत्पन्न करने के लिए, तो इसके लिए आप क्या करते हो उसके लिए सर। देखो, चारा में हरे चारा है तो मेरे पास साइलेज है, तो उसमें मैं हरे चारे में उसको सिर्फ साइलेज ही खिलाता तो सर, जैसे मैं देख पा रहा हूँ ये काफ़ी अच्छी गाय दिख रही है शरीर में और बॉडी में भी काफ़ी अच्छी है, तो सर ये गाय कौन सी है, इसकी क्या कॉस्ट है, कितना लीटर दूध देती है और इसकी क्या खूबी है सर। हूँ। देखो, ये पंजाब से हमने अभी परचेस की है गाय, पिछले महीने ही 1 लाख की परचेस की थी हमने। ये एबीएस के सीमेंस की इसकी बछड़ी आई थी, लेकिन कुछ कारण से वो मर गई थी। लेकिन इसमें अभी 35 लीटर दूध आता है मेरा भी।
तो सर ये कितनी कॉस्ट में पड़ी थी आपको? 1 लाख की पड़ी थी मुझे। 1 लाख रुपए की पड़ी थी। हम्म। इसके अलावा सर और कौन कौन सी ब्रीड्स आपके बारे में आप बता मैं देख सकता हूँ अलग अलग ब्रीड्स आपके पास, आप बता पाओगे इसके बारे में? कोई दूसरे नंबर पे की HF है, तीसरे नंबर की HF है, और जो बाकी की दिख रहे हो आप वो सब उसमें काठियावाड़ी HF क्रॉस मिक्स ब्रीड है। तो सर एचएफ और काठियावाड़ी में क्या डिफरेंस है? आप कुछ आपने महसूस किया इतने दिन आप इसको डेयरी फार्म को चलाते होंगे, तो उसमें क्या डिफरेंस लग रहा है सर आपको? इसमें बढ़िया डिफरेंस है कि एक गाय को गर्मी ज़्यादा लगेगी, और वो जो क्रॉस ब्रीड है हमारी उसको गर्मी का कोई टेंशन नहीं है। अच्छा अच्छा। तो सर इसके दूध की क्वालिटी में कुछ फर्क मिल रहा है आपको? मतलब आपको मुनाफा के तौर पे अगर कमर्शियली तौर पे देखें तो कौन सी बढ़िया रहेगी, एचएफ रहेगी या काठियावाड़ी गाय रहेगी, कौन सी रहेगी? HF रहेगी ज़्यादा। अच्छा। तो सर आप मैं जैसे देख रहा हूँ इसके लिए आप गर्मी के बचाव के लिए पंखे उनके लगा रखे हैं ऊपर, इसके अलावा और क्या उपाय करते हैं आपको इन गायों को गर्मी से बचाने के लिए सर? इसमें फोगर लगा रखा हुआ है तो पानी चलता रहता है उसके आपसे से। जी जी। हाँ। तो सर इसके अलावा आपको किन किन कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है? इतना डेयरी फार्म हाउस है, ऑब्वियसली सी बात है सर, कठिनाइयाँ तो आती है, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करते हैं उसमें, तो आपको किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है सर? वैसे तो क्या है कि उसका जो दवाई का खर्चा है अपना, वो अगर आप कंट्रोल में रखोगे, जैसे अगर कोई गाय नॉर्मल बीमार है तो अगर उससे आपका मेडिसिन है तो कोई भी आप कुछ अपने अपने पास रखोगे तो अच्छा रहेगा उसमें। बाकी तो कुछ नॉर्मल कुछ होता नहीं उन लोगों को, तो उसकी कोई डेयरी फार्म देख रहे हैं हम, तो आपका फ्यूचर प्लानिंग क्या है इसको मतलब और बढ़ाने के आगे के बारे में क्या सोच रहे हैं आप? टेक्नोलॉजी क्या क्या टेक्नोलॉजीज़ का आप इम्प्लीमेंट करने की सोच रहे हैं? इसको और बड़ा तरीके से क्या मॉडर्न टेक्नोलॉजीज में इम्प्लीमेंट करने का आपका क्या कुछ माइंडसेट है? क्या क्या है इसके पीछे, आप कुछ सोच रहे हैं इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए भाई? हाँ जी, देखो आप बता सकते हो कि इधर हम आप बताओ दिखाओ, तो हम इधर अपना एक नया प्रोजेक्ट शुरू कर रहे हैं अभी, जनवरी तक उसका स्टार्टिंग है कुछ। तो उसमें आपको अपना जैसे बड़ौदा में मिलता है, जैसे अब देख लो कि दूध की बहुत तंगी है, तो उसमें टेट्रा पैक में दूध आएगा, दही होगा, छाछ होगी और मक्खन होगा, जो अपने यहाँ पूरा नेचुरल तरीके से निकाल देंगे हम। उसमें कुछ मिलावट नहीं आएगी, कुछ नहीं आएगी। इस सबसे अपना प्रोजेक्ट है हमारा। और अपना नेक्स्ट आएगा हमारा जो आता है कि जो दाना जो अपने गाय भैंस को खिलाने का है, तो वो भी हमारा 15 दिनों के आसपास हम शुरू कर रहे हैं उसका भी। इसके अलावा सर मैंने सुना है कि यहाँ आप सोलर प्लांट का भी इम्प्लीमेंट करेंगे जिससे कि 24 आवर्स लाइट की भी व्यवस्था रहे सर, ऐसा कुछ है आपका आइडिया है इसमें? हाँ जी, वो हमारा जब वो प्रोजेक्ट हमारा शुरू कर रहे हैं तो हम उसमें ट्राई कर रहे हैं कि हम सोलर प्लांट भी लगा सकते हैं उसमें, तो हमारा ट्राई है कि वो भी हम लगा देंगे उसमें। तो जैसे कि दोस्तों आप सामने देख सकते हैं ये पूरा एरिया जो फील्ड आपको दिख रहा है, इनका फ्यूचर प्लान है कि ये पूरा जनवरी तक इसको और इम्प्लीमेंट करके पूरा टेक्नोलॉजी सेटअप करके ये पूरा मशीनरी प्रोसेस करेंगे, जिसमें आपको पैक किया हुआ दूध, पैक किया हुआ पूरा इन हैंड से काम नहीं होगा, पूरा मशीनरी से काम होके पूरा दूध, घी और मार्केट के अंदर जो भी डेयरी के रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं वो आपको मिल पाएंगे। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि मेरी दी हुई जानकारी आपको पसंद आई होगी और फ्यूचर में भी ऐसी जानकारी मैं आपके साथ साझा करता रहूँगा। तो आप मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आपका धन्यवाद।